ज्यादातर स्पोर्ट्स कार में बैक सीट तो होती हैं, लेकिन वो किसी काम की नहीं होती क्योंकि उन पर कोई कंफर्टेबली बैठ ही नहीं सकता। तो फिर कंपनीज बैक सीट देती ही क्यों है, जब बिना बैक सीट के भी काम चल सकता है। देखो, स्पोर्ट्स कार में बैक सीट देने के तीन मेनली रीजन हैं। पहला ये कि ये स्पोर्ट्स कार ट्रैक पर चलाने के लिए होती हैं, ना कि पब्लिक रोड्स पर। लेकिन जब इनमें 4 सीट हो जाती हैं, तब इन कार्स को होमोलोगेशन और रोड लीगल बनाना इजी हो जाता है। दूसरा रीजन है टैक्स और इंश्योरेंस। 2 सीट वाली कार्स पर टैक्स ज्यादा और इंश्योरेंस महंगा होता है क्योंकि ये हाई परफॉर्मेंस कैटेगरी में आ जाती हैं। लेकिन बैक सीट्स लगाने से ये कार पैसेंजर व्हीकल कैटेगरी में आ जाती हैं, जिससे कार पर इंश्योरेंस और टैक्स काफी ज्यादा कम हो जाता है। और तीसरा रीजन है कि 4 सीट्स होने की वजह से लोगों को ये कार देखने पर फैमिली फ्रेंडली फील देती है, भले ही इन बैक सीट्स पर कोई बैठ ना सके।